अगर आप भी सोते समय मेरे भाई की तरह इस प्रकार से खर्राटे मारते हैं जिससे आप अच्छे से सो नहीं पाते हैं, तो सोने से पहले ये ड्रिंक जरूर पी लेना। आप जीवन भर आराम से सोते रहो, फिर खर्राटे कभी नहीं आएंगे। बस एक गिलास पानी में 5 इलायची डालना, फिर चुटकी भर हल्दी, फिर उसमें थोड़ा सा जीरा ऐड कर देना, फिर इसे अच्छे से बॉईल कर इस पानी को पी लेना है। फिर तो आपको रात में सोते समय खर्राटे कभी नहीं आएंगे। ये नुस्खा बहुत ही कारगर है, तो आप ट्राई जरूर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास अवश्य शेयर कर देना।